असलमेकम ऑल द व्यूर्स उम्मीद करता हूँ आप ख़ारीियत से होंगे तो आज मैं आपको गाइड करूँगा कि आप फोर्स आज का अकाउंट कैसे एक्टिव कर सकते हैं सबसे पहले आपने ट्रस्ट वालेट बनाना होता है और उसके अंदर आपने टेन यू एस डी और ज़ीरो पॉइंट जीरो ज़ीरो सिक्स बी एन भी रखने होते हैं जैसे कि आपके सामने मेरे अकाउंट के अंदर पड़े हैं ठीक है तो उसके अलावा आप सबसे नीचे देखेंगे तो आपको डी एप्स लिखा नज़र आएगा आपने डी एप्स को क्लिक कर देना है राइट साइड पर आप कॉर्नर में देख सकते हैं डी एप्स लिखा है उसके बाद यहाँ पे आपने लिंक पेस्ट करना होता है फोर्स आज का रेफरेंस लिंक यानी कि जिसने आपको ज्वाइन करवाया है जो आप जो आपका अपलाइन है आप उसका रेफरेंस लिंक माने मांगे और आपने वो रेफरेंस लिंक यहाँ पे पेस्ट कर देना होता है एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि जब आप ये लिंक पेस्ट करते हैं लिंक के ना स्टार्टिंग में आटो ही लिखा आ जाता है एच अगर आपके भी लिखा आ रहा है तो आप उसे ख़त्म कर दें आ, ऐसे सेम ही लिंक होना चाहिए जैसे कि फोर्स आज से स्टार्ट हो रहा है आपके सामने उसके बाद आपने कीबोर्ड से डन को क्लिक कर देना है जैसे ही आप डन करते हैं यहाँ पे कनेक्ट का ऑप्शन मिलता है आपने कनेक्ट को क्लिक करना है जहाँ पे आपके मोबाइल सिग्नल शो हो रहे हैं वहाँ पे आपको नीचे यहाँ पे अथीरियम का निशान बना नजर आएगा मेरे वैसे पहले ही स्मार्ट चेन है तो मैं यहाँ पे स्मार्ट चेन ही सिलेक्ट करूँगा अगर आपको यहाँ पर अथेरियम लिखा आ रहा है तो आप यहाँ पर स्मार्ट चेन कर लें ठीक है राइट साइड पर इधर सिग्नल वाली साइड पर देख सकते हैं उसके बाद आपने रजिस्टर्ड नाव को क्लिक करना होता है रजिस्टर्ड नाव को क्लिक करने के बाद आप अच्छे तरीके से देख लें ताकि आपको फुल समझ आ जाए तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना होगा आपको उसके बाद आप लेफ्ट साइड पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे अप्रूव बी यू एस डी लिखा नजर आएगा आपने यहाँ पे अप्रूव को क्लिक कर देना है जैसे अप्रूव को क्लिक करेंगे आगे फिर अप्रूव लिखा आएगा आपने अप्रूव को क्लिक करना है नेक्स्ट आपने अपना पासवर्ड लगाना है उसके बाद तो फिर थोड़ा सा वेट करना होगा रजिस्ट्रेशन को आप यहाँ पे क्लिक कर दें ये ब्लू कलर में रजिस्ट्रेशन लिखा है ठीक है जैसे आप ब्लू कलर वाले रजिस्ट्रेशन को क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ से आपने कर देना होता है अप्रूफ यहाँ पे अप्रूफ लिखा है आप अप्रूफ को क्लिक करें फिर अपना पासवर्ड लगाएं सेम प्रोसेस और उसके बाद आपने यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है ठीक है आपने कुछ भी नहीं करना थोड़ा सा वेट करना है उसके बाद अच्छे तरीके से देखते जाइएगा जब यहाँ पर आपको एक्टिव ट्रिपल एक्स लिखा नजर आ जाएगा आपने अपने मोबाइल वाले बैक वाले बटन को क्लिक करना है यानी कि आपने एक स्टेप बैक करना है उसके बाद आपने दोबारा रजिस्टर नाव को क्लिक करना है जो पहले वाला रजिस्टर नाव था दोबारा ही उसी को क्लिक करना है थोड़ा स्क्रीन को ऊपर करेंगे अपनी स्क्रीन को तो नीचे लॉग इन टू योर अकाउंट लिखा आएगा ठीक है आपने लॉग इन टू योर अकाउंट को क्लिक कर देना है जैसे ही आप लॉग इन टू योर अकाउंट को क्लिक कर फिर आपके सामने ऊपर लॉग इन टू योर अकाउंट लिखा आएगा सबसे पहले फिर आपने यहाँ पे ओके एक को क्लिक करना है जैसे ही आप ओके को क्लिक करते हैं आपका अकाउंट हो जाता है ओपन उसके बाद यहाँ पे आपको सबसे ऊपर आपकी आईडी नजर आ रही है उसके साथ एक सेटिंग का ऑप्शन है यहाँ पे आपने सेटिंग को क्लिक करना है और स्क्रीन को ऊपर करना है यहाँ पे सिर्फ आपने अपना एक नेम डालना है जैसे कि ये भाई का नाम जैन है तो मैं जैन लिखूँगा और यहाँ पे दो डॉट कर दूँगा स्मॉल्स अपना नेम लिखना है और नेम के अंदर आपने स्पेस नहीं देनी और नीचे सेव चेंजेस को क्लिक कर देना है ठीक है ये आपका नेम हो जाएगा सेव और यहाँ पर फिर दो लाइनों को क्लिक करें और यहाँ पर डैशबोर्ड पर आ जाएँ ठीक है जी तो ये आपका अकाउंट हो जाएगा एक्टिव